लूज रखो, बस। आपका नाम क्या? नावेद अली। कहाँ से आए? मुरादाबाद। आपको परेशानी क्या थी हमारी क्लिनिक में? रीढ़ की हड्डी में दर्द था। कब से? 3 महीने से। मेरा पता कहाँ से मिला आपको? यूट्यूब पर से देखा था। ठीक है, अभी जो हमने कायरो का सेशन किया उसके बाद आपको कितना रिलीफ मिला है एक सेशन में? अभी जो सिंगल सेशन किया अभी पेन बेहतर से फील हुआ, पहले से बेहतर है। कितने परसेंटेज बेहतर है लगभग? 100 में से कितना कम हुआ? 70%। थैंक यू। नीचे आ जाओ, थोड़ा नीचे आ जाओ। हाँ, लूज रखो। यहाँ से गया, एक लंबी सांस लेंगे नावेद, सांस छोड़ो, लंबी सांस लो, सांस छोड़ो, लंबी सांस लो, सांस छोड़ो, बस, रोकना नहीं है। लंबी सांस लो, सांस छोड़ो, ठीक है। पेन तो नहीं है? रुको, लेटे रहो, कहाँ भाग रहे हो? डर लग रहा है? लंबी सांस, सांस छोड़ो, लंबी सांस लो, सांस छोड़ो। कितने दिन का दर्द है? 2 या 3 महीने हो गए। 2-3 महीने हो गए। ऑर्थोपेडिक को भी दिखाया था ना मुरादाबाद में? ठीक। लूज लूज रखो, लूज रखो, ढीला छोड़ो, नसें कमजोर बताई थी? हाँ। क्या होगा? लूज कर रखो, लूज, बस। सर नीचे रखो, कौन से वाले में? चल के देखो एक बार। कैसे देख सकते हैं? मैं तो कभी ना बस। चलो चलो, दोनों हाथ ऐसे पकड़ो,
इधर देखो, लेके जाओ इधर, ढक क्यों रहे हो, लेके जाओ, देखो ठीक हो गया, कुछ से नहीं करें, लेके जाओ। इधर देखो, यहाँ पे रखो, इधर देखो, इधर है, सीधे खड़े हो। क्या हुआ? कुछ नहीं। अभी क्या करोगे?